होता क्या पता आपको, सस्ती दवाएं, सस्ती चीजें जल्दी असर ही नहीं करती। गांव में हमारे एक डॉक्टर, इंजेक्शन था 10-15 रुपए का, वो दे के लोगों से लेते थे 500 रुपए। हम कहे ये तो बड़ी नालायकी है, ये तो बेईमानी है, आप 10 रुपए के इंजेक्शन को 500 रुपए में देते। तो बोले कि अगर 500 ना ले तो ठीक ही नहीं होता है, और जैसे ही बोलते हैं 500 वाला दिया है ठीक हो जाता है, अच्छा लगता है उसको, तो असर कर रहा है 500 वाला, राइट? हाँ, he feels confidence, हाँ, तो कॉन्फिडेंस आने लगता है। अच्छा 500 का इंजेक्शन दिया है, बिकॉज साइकोलॉजी, मनोविज्ञान भी तो है ना, मनोविज्ञान है ये सब। जो डॉक्टर 1000 रुपए फी लेता है, फी देते ही मरीज आधा ठीक हो जाता है। अच्छा डॉक्टर मिल गया है, 1000 रुपया फी लिया है, वही डॉक्टर आपके गांव में जाके फ्री में शिविर लगा दे, वैल्यू नहीं। हाँ, साइकोलॉजी, मनोविज्ञान।